हेलो एवरीवन। आज फिर से मैं एक पार्सल अनबॉक्सिंग का वीडियो लेके आप सबके सामने आ गई हूँ। इसमें क्या है आप लोग गेस कर सकते हो। देख सकते हो इसमें ना एक मस्कारा आया है, मैंने वेबसाइट से लिया है। बहुत अच्छा मस्कारा है इसका, बहुत अच्छा मैंने रिव्यू देखा था। ठीक है, तो मैंने भी इससे ऑर्डर करवा लिया। ये ना बीबी ब्यूटी बेरी का मस्कारा है। जो आप लोगों को चाहिए तो लिंक चाहिए तो मैं शेयर कर सकती हूँ, ये वेबसाइट से मिल जाएगा आप लोगों को। तो मैं इसका पैकेजिंग की बात करूँ तो बहुत अच्छा आया था एंड सेफली मेरे पास पहुँच गया। आप लोग देख सकते हो, और इसका जो दिखने में भी, ये इसका साइज बोलूँ तो बहुत ही अच्छा है। किसी भी जगह आप आसानी से कैरी करके